कहानी बंदर और शेर। एक समय की बात है। एक विशाल और हरे भरे जंगल में एक शरारती बंदर मिको और एक समझदार शेर लियो रहते थे। मिको अपनी चंचल शरारतों और पेड़ों पर चढ़ने की कला के लिए जाना जाता था, जबकि लियो जंगल का सम्मानित राजा था, जिसे सभी जानवर डरते और आदर करते थे। एक गर्म दोपहर मिको पेड़ से पेड़ झूलते हुए लियो को एक बड़ी छायादार पेड़ के नीचे सोते हुए देखता है। उसकी शरारत करने की इच्छा जाग उठती है और वह सोचता है कि शेर के साथ एक मजेदार खेल खेला जाए। मिको एक शाखा से एक फल गिराता है, जो लियो के पास गिरता है। लियो अचानक अपनी आंखें खोलता है और उसका गहरा शाही स्वर सुनाई देता है। मिको, तुम जानते हो कि मुझे डिस्टर्ब करना ठीक नहीं है। मिको उल्टे लटके हुए हंसते हुए कहता है, मुझे माफ करना लियो, मैं देखना चाहता था कि क्या तुम इस फल को गिरने से पहले पकड़ सकते हो। लियो थोड़ा गुस्से में मगर शांत स्वर में कहता है, तुम चंचल और समझदार हो छोटे बंदर, लेकिन याद रखो, हर शरारत मजेदार नहीं होती। तुम कभी ऐसी शरारत कर सकते हो जो किसी को नुकसान पहुंचा दे। मिको चुप हो जाता है। तुम्हारा क्या मतलब है? वह पूछता है। लियो गहरी सांस लेते हुए समझाता है, देखो मिको, कभी कभी जो शरारत हमें हंसी दिलाती है वह दूसरों के लिए हानिकारक हो सकती है। जैसे तुमने मुझे अचानक डरा दिया, वैसे ही जंगल के अन्य जानवरों को यह अच्छा नहीं लगेगा। मिको सोच में पड़ जाता है। मैंने इस तरह से कभी नहीं सोचा था। मैं तो बस सबको हंसी दिलाना चाहता था। लियो मुस्कुराते हुए कहता है, हंसी अच्छी बात है मिको, लेकिन हमें यह समझना चाहिए कि जब शरारत करनी चाहिए और जब हमें सतर्क रहना चाहिए, यह समझना भी जरूरी है। उस दिन के बाद मिको ने अपनी शरारतों में थोड़ी सावधानी बरतनी शुरू की। वह अब भी खेलना पसंद करता था, लेकिन अब वह ये सुनिश्चित करता था कि उसकी शरारतें किसी को नुकसान न पहुंचाएं। और कभी कभी वह लियो के पास बैठकर उसकी समझदारी से और भी कुछ सीखता था, जबकि जंगल में शांति बनी रहती थी। इस तरह बंदर और शेर अच्छे दोस्त बन गए, जो मस्ती और समझदारी के बीच संतुलन बनाए रखने की महत्ता को समझते थे।